तो किसान साथी छोटे से हमारे शॉर्ट्स वीडियो में तो आप सभी को अभी दिखाएंगे कि हम लोग कुछ दिन पहले धनिया की बुआई किया था यहाँ पे झारखंड रामगढ़ में। काफी टाइम से लगातार बारिश हो रहा है, 3-4 दिन में पूरा बारिश पूरा धूम मचा दिया यहाँ पे। तो यहाँ पे देखिएगा हम लोग को जो धनिया है ये भी मतलब मिट्टी कट के इतना पानी आ रहा है कि मिट्टी कटना चालू है। पर भी देखिएगा जन्मेशन की काफी बेहतर जन्मेशन हुआ मिट्टी कटने के बावजूद भी। आज सभी तरफ ऐसा नहीं है कि कहीं पे आप सभी को हम दिखा रहे हैं। यहाँ पे देखिए कैमरा जिधर इधर जाएगा तो आप सभी को सिर्फ धनिया नजर आएगा, पूरा धनिया प्लॉट में अभी छोटे छोटे धनिया। ठीक है, यहाँ पे 3 पारी का धनिया बुआई हुआ, तो ये अच्छी बीज की क्वालिटी है प्लस अच्छी बुआई की निशानी बताता है कि अच्छी बुआई करने से, अच्छी कैरी तैयार करने से इस तरह का रिजल्ट मिलता है। तो हम लोग फिर मिलेंगे नेक्स्ट शॉट में। आप सभी को हमारा चैनल की वीडियो देखना तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, तब आप सभी हमारा वीडियो देख पाओगे प्यारे प्यारे ब्लॉग।